आ रहे, हम पानी लग गया कैमरे पे मेरे ख्याल से, या बंद हो गया। स्टार्ट की भी नहीं की थी। हाँ स्टार्ट है। Okay, so one day my university friends decided to visit a secret waterfall near attock. But the problem was हम में से लोकेशन का किसी को नहीं पता था. So we bring Bilal with us. Bilal is our another good friend of our university. But इसकी बताई हुई लोकेशन पर पहुंचने के बाद this is what happened. आए थे घूमने फिरने के लिए और हम पता नहीं कहाँ फंस गए हैं और हमें कोई पता नहीं लग रहा हमने यहाँ से किधर जाना है। ऐसे नहीं ना आ रही थी, पानी का फ्लो जिस तरफ था बहुत साइड चलते हैं चल। और फिर कुछ देर ढूंढने के बाद we hear the sound of waterfall. So we start following that sound and finally we made it to our beautiful destination. चलो 1 2 3 गो। मैंने कुछ नहीं किया।